तेज गर्मी से मगरमच्छ रेगिस्तान में ठंडे बर्फ के टुकड़े लेके जा रहा होता है। अचानक ट्रक एक पत्थर से टकरा जाता है। बर्फ समेत मगरमच्छ तपती जमीन पर गिर जाता नीचे है। गिर जाते हैं। चोट तो नहीं लगती, पर तुरंत मगरमच्छ गर्मी से ये बर्फ दोस्तों खाना वीडियो शुरू पूरा कर देता है। देखिएगा और ऐसे वीडियो देखने बहुत के लिए खाने के चैनल बाद भी सब्सक्राइब इसका कर शरीर लीजिएगा। गर्मी से जलता है। फिर तुरंत बेचारा जल्दी से ट्रक के टूल बॉक्स से ठंडा स्प्रे निकाल के बॉडी पे लगा लेता है। थोड़ी राहत के बाद ये चालाक मगरमच्छ औजार लेके दौड़ते हुए सूखी जगह भागता है और वहां एक बड़ा गड्ढा खोदता है। अब जमीन के गहरे गड्ढे से ठंडा पानी निकलना ये शुरू हो देखिए जाता है। दोस्तों, ये गड्ढा अब वह करके उसमें आराम करता है तो आसपास के आराम जानवर से पानी डाल देख के उसके और पास आ हमारा गए। अब सारे जानवर पानी देख उसमें कूद पड़ते हैं, नहाने और मस्ती करने लगे। ऐसे सारे जानवर तेज गर्मी से बच जाते हैं। अब आपकी बारी। वीडियो को लाइक और चैनल